यहाँ पर मैंने लगभग 400 ग्राम अदरक लिया है, जो एकदम बहुत ही बढ़िया और साफ़ सुथरा अदरक है। इसे हम चम्मच की सहायता से छील लेंगे। जो खाने वाला चम्मच होता है, खाना खाने वाला चम्मच होता है, उसकी सहायता से छील लेंगे। इस चम्मच की सहायता से यह बहुत ही बढ़िया और आसानी से छिल जाता है और बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। तो यहाँ पर मैंने सारा अदरक इसी प्रकार से छील लिया है। यह एकदम अच्छे से साफ़ हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है, उसमें ठंडा पानी लिया है। 1 टीस्पून नमक डाल देंगे और इसे साइड में रख देंगे। हम इसमें जो अदरक के स्लाइस कट करेंगे उसे इस पानी में डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पर अदरक लिए हैं और इसके हम पतले पतले स्लाइस कट कर लेंगे। जितना आप पतला काट सकते हो उतना पतला काट लेंगे। तो यहाँ पर इसी प्रकार से मैंने जितना भी अदरक लिया था सभी के पतले पतले से स्लाइस कट कर लिए हैं। इन सभी स्लाइस को हम जो हमने नमक वाला पानी तैयार किया था उसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अब साइड में मैंने गैस पे एक टी पैन लिया है और उसमें 2 गिलास पानी डाल दिया है और साथ ही एक नींबू निचोड़ देंगे। नींबू का रस डालने से जो अदरक के स्लाइस हैं वह काले नहीं पड़ेंगे। जैसे ही पानी गर्म होगा हम उसमें जो स्लाइस थे उन्हें डाल देंगे और इसे पकने तक उबाल लेंगे। आप चाहो तो इसे कुकर में डालकर भी सीटी लगाकर पका सकते हो, पर कुकर नॉन स्टिक ही होना चाहिए क्योंकि दूसरे एल्युमिनियम के बर्तन में यह काला पड़ जाएगा। इसे इस सॉस पैन में उबालने में मुझे 40 से 45 मिनट लगे और यह अच्छे से उबल चुका है। आज मैं यहाँ पर अदरक की कैंडी बनाने जा रही हूँ और यह बनाना बहुत ही आसान है। सर्दियों के मौसम में अदरक की कैंडी खाना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है क्योंकि यह गले की खराश, खांसी या फिर सर्दी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो सर्दी के मौसम में इस प्रकार से आप अदरक की कैंडी ज़रूर बनाएं और बच्चों बड़ों सभी को खिलाएं। और जो ये पानी है आप इसे ग्रीन टी या सब्जी में जैसे चाहें वैसे इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने इसे ठंडे पानी में डालकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, उसमें एक कप चीनी और 1 कप पानी डाल दिया है। जैसे ही चीनी घुलेगी हम इसमें जो अदरक के स्लाइस कटे हुए हैं उन्हें डाल देंगे। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आ रही है तो आप मेरी रेसिपी को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। और साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। तो यहाँ पर जो मैंने अदरक के स्लाइस लिए थे उसे मैंने इस चाशनी में डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसे कुछ देर ढक कर पकाएंगे ताकि चाशनी इसके अंदर तक अच्छे से रम जाए और बीच में लगातार चलाते रहेंगे ताकि यह अच्छे से एक साथ चाशनी में पक जाए। तो इसे मैंने इसी प्रकार से 2-3 बार चला लिया है और यह देखिए अब यह चाशनी है काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसे ऐसे खुले में ही पकाएंगे ताकि यह अच्छे से पक जाए। और देखिए जो अदरक के स्लाइस हैं उसके अंदर एकदम से जो चीनी का रस है अच्छे से रम चुका है और एकदम बढ़िया बन चुकी है। तो इसे हमें इसी प्रकार से चलाते हुए अच्छे से चाशनी एकदम ख़त्म होने तक पका लेना है, तभी यह कैंडी बहुत ही बढ़िया और एकदम चटपटी सी बनती है। तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम धीमा कर दिया है और अब हम इसे धीमी आंच पर ही लगातार चलाते हुए इसी प्रकार से पका लेंगे जब तक जो चीनी है वह एकदम से सूख न जाए और यह एकदम पाउडर की फॉर्म में आ जाए। यह कैंडी एकदम से तैयार हो जाती है। इसे हमें पूरी नाइट रखने की भी ज़रूरत नहीं होती है। एकदम से इस प्रकार आप जैसे ही बनाओ उसके बाद ही खाना शुरू कर सकते हो। अदरक की कैंडी खाना बहुत ही फ़ायदेमंद है। वैसे अदरक खाना
बहुत ही फ़ायदेमंद है। यह इम्यूनिटी तो बढ़ाता है, साथ ही हमें खांसी जुकाम सर्दी से बचाता है। यह सभी के लिए फ़ायदेमंद है, चाहे बूढ़ा हो बच्चा हो जवान हो। इसे हर तरीके से खाना चाहिए, क्योंकि सर्दी के मौसम में तो गले में खराश खांसी जुकाम लगा ही रहता है। तो आप इस प्रकार से कैंडी बना कर रख लें। जब ऐसा लगे हर रोज़ एक कैंडी ज़रूर खाएं और बच्चों को बड़ों को सभी को दें। यह देखिए इस प्रकार से जो चीनी थी वह एकदम से पक के एकदम भूरे की तरह हो चुकी है और यह अच्छे से अदरक में अच्छे से मिल चुकी है। अब हम यहाँ पर थोड़ी सी देर और चला लेंगे और गैस का फ्लेम एकदम बंद कर देंगे, ताकि यह एक ठंडी भी हो जाए और यह एकदम से बढ़िया सी तैयार हो जाए। तो आप भी इस प्रकार से इस मौसम में स्लाइस कैंडी ज़रूर बनाएं। तो देखिए यह एकदम से तैयार है। यह अभी काफ़ी गर्म है, मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ। देखिए यह एकदम से बहुत ही बढ़िया बनी है। आप इसे ठंडा करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसे डाल कर रखें, ताकि यह पूरी सर्दियाँ चले। अगर वैसे तो यह जल्दी ही ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि बच्चों को यह बहुत ही पसंद आएगी। जब भी बच्चे कैंडी मांगे तो आप इस तरह से एक स्लाइस निकालें और बच्चों को दें। इस प्रकार से वह खा भी लेंगे, अदरक भी खा लेंगे। वैसे तो बच्चे अदरक खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। तो आप भी इस प्रकार से अदरक की स्लाइस कैंडी ज़रूर बनाएं इस सर्दियों, और इसे स्टोर करके रखें, ताकि बच्चे जब मांगे तब आप उसे खिला सकें। धन्यवाद।